हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज गुड्डू। ए टाइम एंड वर्क पे क्वेश्चन है, यानी ए अकेला किसी कार्य को 6 दिन में समाप्त कर सकता है तथा बी अकेला इसी कार्य को 12 दिन में समाप्त कर सकता है। तो ए और बी दोनों मिलकर इस कार्य को कितना दिन में समाप्त कर सकेंगे? यानी ए इज इक्वल टू एक का एक दिन का कार्य। तो सबसे शॉर्ट तरीका क्या है? 1/6 प्लस 1/12 और जोड़ेंगे तो 12 12 या 6 कितना हो गया? 12 6 18 और 12 6 72। अब काट देंगे कितना? 9/36। तितरी के 9 9 27 कितना हो जाएगा? 1/9 36 यानी क्या हो गया? 1/4। दोनों का क्या होगा? 4। दोनों का कितना समाप्त? 4 दिन में समाप्त करेंगे।